हेलो नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हो? आज हमारे न्यू ब्लॉग में आपका स्वागत है। जो भी आए थे हमारे पास ऑडी, पूरा सस्पेंशन होना है। एक ऑडी और आई थी जिसका जो है आगे से एक्सीडेंटल थी, पूरी गाड़ी आगे से रुकनी हुई थी। ये ऑडी आई है, इसका पूरा सस्पेंशन हो रहा था। तो आप देख सकते हैं हमारे पास सारी गाड़ियों के काम होते हैं और ये रहा ऑडी का पूरा सस्पेंशन खुला हुआ है। इसके जो है सस्पेंशन के बुश डलेंगे क्योंकि कस्टमर ने कहा कम से कम में हमारा काम होना चाहिए। हम इसके जितने भी जो है रबड़ के पार्ट हैं, बुश वगैरह हैं, सारी चीज़ें चेंज करके गाड़ी दोबारा से चला के देखेंगे। कोई और आवाज़ होगी तो उस आवाज़ को चेक करेंगे। ये सस्पेंशन की आवाज़ के लिए आई थी। और ये रही दूसरी ऑडी जो कि ऊपर लटक रही है। इसका ये पड़ा इंजन आप देख सकते हैं, इतना बड़ा इंजन में पड़ा हुआ है। ये दूसरी ऑडी का है जो कि एक्सीडेंटल में आई है। और हमारे पास लग्जरी गाड़ियों का काम है। तीसरी ऑडी A6 खड़ी हुई है जो कि इसका जो है पंप आना है, डीजल पंप आना है। और ये जो है ऑडी का काम चल रहा है। मेन मोटिव ये है कि हमारा ये जो भी काम होता है इस वर्कशॉप पे लग्जरी गाड़ियों का होता है। आपको कोई भी गाड़ी में कोई भी समस्या हो तो आप हमसे जो है कमेंट में पूछ सकते हैं, या मोबाइल नंबर 8736083030 पे पूछ सकते हैं कॉल करके। क्योंकि जो है कई बार गाड़ियों में ऐसी ऐसी प्रॉब्लम आती है जो समझ में नहीं आती कस्टमर को, और कस्टमर कई बार जो है गलत इंटेंशन में जो है अपना काफ़ी पैसा बर्बाद करते हैं, गाड़ी ओके भी नहीं होती। धन्यवाद दोस्तों।